हेलो फ्रेंड्स, स्वाति कुकरी चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं इम्यूनिटी बूस्टर वाला बेसन का दूध, जो खांसी, जुकाम और सर्दी के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। आप मेरे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें और मेरे चैनल को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। चलो दोस्तों, अब हम बनाने चलते हैं अपना इम्यूनिटी बूस्टर वाला बेसन का दूध। अब दूध बनाने के लिए जो हम सामग्री यूज करने वाले हैं, उसके लिए पहले है देसी घी, जिसे मैं 1 टेबलस्पून यूज करूंगी। ये हल्दी है, जिसे मैं बिल्कुल थोड़ा सा अ पिंच ऑफ डालूंगी अपने दूध में, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इम्यूनिटी बूस्टर है जो कि हमें इंक्रीज होती है। ये है छोटी इलायची के दाने। अगर आप चाहें तो इसमें पाउडर भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें छोटी इलायची के दाने लिए हैं, जिससे मेरे दूध का फ्लेवर बहुत अच्छा आने वाला है। ये है शुगर। अगर आप चाहें तो शुगर की जगह आप गुड़ या शक्कर भी यूज कर सकते हैं। ये बेसन है, जिसे मैं 2 टेबलस्पून डालूंगी। ये मेरे कैश्यूज हैं जो मैंने चॉप करके रखे हैं, और ये मेरे आलमंड्स हैं यानी कि बादाम, जिसे मैंने चॉप किया हुआ है। ड्राई फ्रूट को आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट यूज कर सकते हैं आप। और ये है मिल्क, जो मैंने 2 कप्स लिया है। इसमें मैं इनका दूध में यूज करने वाली हूँ। ये 2 कप्स है मेरे पास। अब हम इसे बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैं एक कढ़ाई लूंगी। चलो दोस्तों, अब हम कढ़ाई लेते हैं और उसके बाद अपना दूध को स्टार्ट करते हैं। अब हमने एक पैन ले लिया है, कढ़ाई, जिसमें हम देसी घी डालने वाले हैं। इसमें अब मैं 1 टेबलस्पून देसी घी डालूंगी, लेकिन हमें अपनी फ्लेम को स्लो रखना है, अदरवाइज देसी घी ज्यादा गर्म हो जाएगा और हमारा जो बेसन है वो जल जाएगा। अब मैं इसमें देसी घी ऐड करने वाली हूँ। अब मैंने इसमें 1 टेबलस्पून देसी घी लिया है। अब मैं इसमें 2 टेबलस्पून अपना बेसन ऐड करने वाली हूँ। अब हम इसे स्लो आंच पर हल्का हल्का भूनेंगे, जब तक कि अपना कलर थोड़ा चेंज ना कर ले। इसे हमें बिल्कुल स्लो आंच पे ही करना है, तेज पे बिल्कुल नहीं करना है। अगर हम तेज पे करेंगे तो ये जल सकता है। इसको हल्का हल्का हम हिलाते रहेंगे ताकि ये जले ना, जब तक इसका कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए, तब तक हम इसे भुनेंगे अच्छे से। दोस्तों, अब इसे हिलाते रहना है। ये बहुत ज्यादा अच्छा होता है, सर्दियों के लिए भी बहुत अच्छा है और खासकर बच्चों के लिए भी बहुत अच्छा है। खांसी, जुकाम कुछ भी हो तो हम इसे घर पर बनाकर आसानी से कर सकते हैं। लेकिन बस इस बात का आप ध्यान रखें कि जब भी आप इसे घर पर बनाएं तो इसके बाद पानी नहीं पिए, क्योंकि पानी बिल्कुल जो होता है, इसमें देसी घी और हम हल्दी, ड्राई फ्रूट्स का पूरा प्रयोग करते हैं, तो इसमें हम बिल्कुल भी पानी नहीं पिएंगे। हमें पानी नहीं पीना है इसमें। और अगर हम रात को इसको पीकर सोए तो ये बहुत ही अच्छा है, बहुत ज्यादा ये हेल्दी बनता है। आप देखिएगा दोस्तों, इसे ट्राई करिए, ये बहुत अच्छा बनता है। दोस्तों, अब हम क्या करते हैं,
इसमें थोड़ी सी पिंच ऑफ टर्मिक यानी कि हल्दी का यूज करते हैं और इसमें बिल्कुल हम थोड़ी सी हल्दी डालने वाले हैं। ये देखिए मैंने बिल्कुल थोड़ी सी इसमें हल्दी का प्रयोग किया है। अब हम इसको दोबारा से इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि वो अच्छे से मिक्स हो जाए और उसका कलर भी बहुत अच्छा आए और बहुत अच्छा बने। हल्दी जो होती है वो इम्यूनिटी बूस्टर होता है और बहुत अच्छी है, हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी है। अब देखिए धीरे धीरे इसका कलर चेंज हो रहा है। अब हम थोड़ा सा इसको और करेंगे और प्रॉपर जब इसका कलर आ जाएगा तो उसमें हम मिल्क डालेंगे। लेकिन मिल्क भी हमें इकट्ठा नहीं डालना है, पहले मैं इसमें 1 कप मिल्क डालूंगी और उसके बाद फिर दूसरा मिल्क डालूंगी। फ्रेंड्स अब इसमें कलर आना शुरू हो गया है। अब ये अच्छी तरह मिक्स हो गया है, अच्छी तरह हो गया। अब हम इसमें मिल्क को ऐड करने वाले हैं। मैंने 2 कप्स मिल्क लिया है, पहले मैं 1 कप मिल्क इसमें ऐड करने वाली हूँ। अब मैं इसे 1 कप जो मैंने मिल्क ऐड किया है, अब मैं उसे अच्छी तरह मिक्स कर रही हूँ। ये देखिए अब मैं थोड़ी फ्लेम इसकी थोड़ी सी मीडियम कर दूंगी। अब मैं इसे अच्छी तरह मिक्स करना है। उसके बाद मैं इसमें शुगर ऐड करने वाली हूँ। अगर आप चाहें तो इसमें गुड़ या शक्कर भी यूज कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ शुगर। शुगर को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग अगर चाहें तो कम या ज्यादा कर सकते हैं। मैं इसमें 2 कप्स में 3 टेबलस्पून शुगर डालने वाली हूँ। अब इसमें देखिए थोड़ा थोड़ा ये बॉयल होना शुरू हो गया है। अब मैं इसमें 3 टेबलस्पून शुगर ऐड कर रही हूँ। मैंने इसमें 3 टेबलस्पून शुगर ऐड कर दी है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और मैं इसमें अब डालने वाली हूँ इलायची के दाने। ये जो मैंने इलायची के दाने रखे थे अब मैं इन्हें मिक्स करने वाली हूँ। अब ये इलायची के दाने जो है मैं इसमें डाल रही हूँ ताकि मेरे दूध का फ्लेवर बहुत अच्छा आए। अगर आप चाहें तो इसमें पाउडर यूज कर सकते हैं। अब मैं इसमें अपना जो बाकी का 1 कप मिल्क है वो भी इसमें ऐड करने वाली हूँ। इसमें ये जो 1 कप मिल्क है ये भी ऐड कर रही हूँ। अब इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे। और इसके हल्के थोड़ा मीडियम आंच पे इसको बॉईल करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स भी करेंगे। ये देखिए इसमें कलर आ गया है और अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसको बॉईल होने देते हैं। अभी इसमें उबाला आना स्टार्ट हो जाएगा। ये बहुत ज्यादा हेल्दी होता है और बहुत ज्यादा अच्छा और टेस्टी बनता है। और जैसे ही ये बॉईल होना स्टार्ट होगा हम अपनी गैस को थोड़ा स्लो कर देंगे और स्लो पे इसे अच्छी तरह पकने देंगे ताकि ये अच्छी तरह बॉईल हो जाए और अच्छी तरह इसका जो टेस्ट है वो डेवलप हो जाए। जो हमने इसमें इलायची के दाने यूज किए हैं
और उसमें फ्लेवर है वो सारा मिक्स हो जाए, अच्छे से टेस्ट डेवलप हो जाए इसमें। उसके बाद हम इसमें ड्राई फ्रूट भी ऐड करेंगे, जिससे और ये और ज्यादा टेस्टी और हेल्दी बन जाएगा। देखिए अब इसमें बॉइलिंग स्टार्ट हो गई है, ये बॉईल होना स्टार्ट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, गैस को स्लो कर 5 मिनट्स तक हम गैस में इसको अच्छी तरह पकने देंगे। ये अच्छी तरह तब तक उबाल आ जाएगा और ये इसका जो फ्लेवर है और जो टेस्ट है वो बहुत ज्यादा अच्छा बनेगा। अब मैं अपनी गैस को स्लो करने वाली हूँ। देखिए दोस्तों, मैंने अपनी गैस को स्लो कर दिया है। अब 5 मिनट तक हम इसको थोड़ा सा बॉईल होने देंगे। अब इसमें काफी अच्छा बॉईल हो गया है ये। अब मैं इसमें थोड़ा ड्राई फ्रूट ऐड करने वाली हूँ। ड्राई फ्रूट अब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और ऐड कर सकते हैं, इसे कम या ज्यादा भी कर सकते हैं। ये मैंने इसमें ड्राई फ्रूट भी ऐड कर दिया है। ड्राई फ्रूट डालने से ये और भी हेल्दी बन गया है। अब ये लगभग तैयार हो चुका है। अब हम इसे 1 मिनट में बस गैस बंद कर इसको सर्व करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल रेडी है। देखिए इसमें हर चीज अच्छे से मिक्स हो चुकी है, अच्छे से है। आप देखिए अब हम इसे सर्विंग ग्लासेस में डालते हैं और इसे सर्व करते हैं। ये बिल्कुल रेडी है। अब हम अपनी गैस को ऑफ कर देंगे और इसे सर्व करेंगे। अब चलिए फ्रेंड्स, हम इसे सर्व करते हैं। ये बहुत ज्यादा गर्म है तो मैंने इसके लिए डालने के लिए कड़छी यूज करी है। अब हम इसे सर्विंग ग्लासेस में डाल रहे हैं। ये देखिए, अब हम इसे सर्विंग ग्लासेस में डाल रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा इम्यूनिटी बूस्टर वाला मिल्क बिल्कुल रेडी है, जो हमें खांसी, जुकाम और सर्दियों में कई तरह की बीमारियों से राहत देता है। ये आयुर्वेदिक है, बहुत ही अच्छा है। बच्चों के लिए, घर में बड़ों के लिए, बुजुर्गों के लिए, सबके लिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा है। इसे हम पिए और अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाएं।